एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी बहुत भूखी घूम रही थी। चलते चलते उसे एक बेल पर लटके हुए काले काले रसीले अंगूर दिखाई दिए। अंगूर इतने ऊंचे थे कि लोमड़ी उन्हें देखकर ही खुश हो गई और बोली, वाह, आज तो स्वादिष्ट खाना मिल गया। वो अंगूर तक पहुंचने के लिए उछली, लेकिन अंगूर उसके हाथ नहीं आए। उसने फिर जोर से छलांग लगाई, फिर भी नहीं पहुंची। बार बार कोशिश करने के बाद लोमड़ी थक गई। आखिर में उसने गुस्से में अंगूरों की ओर देखा और बोली, ये अंगूर तो खट्टे ही होंगे, मुझे नहीं खाने। ऐसा कहकर वो वहां से चली गई। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जब हमें कोई चीज़ नहीं मिलती तो उसे बुरा कह देना ठीक नहीं होता।